हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग टू ऑल। देखंतु ये जो रास्ताटी आपन देखा दी साइड रे पूरा घंचा अरण्य माने कह गले जो डेन्स फरेस्ट आम जमी कहे आई साइड देखु कि लोक छिड़ा होती माने आदिवासी लोक। यही रास्ताटी आमर बालेश्वर रु मयूरभंज जावा बाटर 2-3 किलोमीटर गोटे जंगल पड़े। से जंगलटी 2-3 सारीगढ़ जंगल सारीगढ़ पड़े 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 सारीगढ़ जंगल भी कहती। ये जंगलटी पूरा आगुर बहुत घंच भी थिला। एबे बहुत जेहेतु गछ लोक मैंने काटि नहीं जाउछंती तार डेन्सटा टिके टिके कमी कमी गलानी किंतु तथापि ये जंगलटी जिते गछ जहाँ थिले भी बहुत बढ़िया लगे। आ दुई साइड रे गछ ता टिके दूर को पहाड़ ये जो पहाड़ देखा गोटे 2 किलोमीटर दूर में अच्छा किंतु जमी पूरा सुंदर लगे रास्ता कड़े जमी पहाड़ अच्छी आई साइड रे बाइक रे गला बहुत बढ़िया लगे कहीं देखु ये जो गछ गुड़िक देखुं ना एत घंच लगे पूरा किसी भी देखा जाए बहुत दूर पर्यंत लंबी गछटी जंगलटी। ये बाट देखिए बहुत थर जाए जेहेतु मो शाशुघर ना बहुत थर दी जाइए किंतु केबे भी मुझे गछ एमती रेकर्डिंग कर पारे किंतु एमती बहुत थर इच्छा हुई रेकर्डिंग करके आपन देखापी आपण मैंने भी जाइए किए किंतु देखु बहुत सुंदर सतरे मत बहुत मजा लगे गला बेले पटे आपन भी आसतु।